आनंद जी, आपका फोन बज रहा है। मिस्टर आनंद, प्लीज पिकअप द कॉल। आनंद जी, आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज फोन उठा लीजिए। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं आनंद जी, प्लीज जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए वरना फोन कट जाएगा, क्योंकि आपका फोन बहुत ही देर से बज रहा है। आनंद जी, बात तो समझिए, फोन उठाइए। मिस्टर आनंद, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।